आपको भाई इस वीडियो को पूरा एंड तक देखो भाई, आपका दिल छू जाएगा। मतलब सुकून बोल के अगर कोई चीज़ होता ना तो इस उम्र में हो जाता है। इसने मरने जा रहा है, इसमें ठीक हो फिर रुक गया, पता नहीं क्या सोच के। अच्छा अभी सोच रहा है, अच्छा एक दिन था जब इसने सबको भगा देता था। अच्छा खाना भी नहीं दे रहा था, आज वो खाना दे रहा है भाई। सच में ये तो एक दिल का बहुत सुकून का चीज़ है, जो भाग चुक के आता है ना बहुत दिल वाला होता है भाई। अगर आपने भी ऐसे कभी किए ना कुछ टाइम में किए तो नीचे कमेंट करो और इस वीडियो को लाइक करो। सच में इस लोगों को तो सैल्यूट मिलता है।